So hello guys, welcome back to my channel. You are watching Noob Gaming. Do not forget to like and subscribe. So hello guys, अभी हम खेल रहे इरेंगल। तो इस मैच में 1v2 होता है एकदम लास्ट में, और आपको पूरी की पूरी वीडियो देखनी है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। तो फिर अभी तो मैंने 2 नंबर को ही फॉलो कर रखा था। हमें यहाँ पे सेवर्नी में जा रहा होता है ये, लेकिन फिर ये देखता है यहाँ पे तो बहुत वो 4-5 लोग जा रहे हैं। तो फिर ये सोचता है कि चलो छोड़, यहाँ पे नहीं जाते। फिर ये जो नीचे की तरफ घर दिख रहे हैं हम यहाँ पे जाते हैं। और ये जो हमारे टीममेट्स हैं 1 नंबर और 4 नंबर, ये भी वहीं पे जा रहे होते हैं हमारे साथ साथ, लेकिन फिर ये भी डर जाते हैं। तो फिर इसलिए ये भी यहीं पर उतर रहे होते हैं, लेकिन फिर ये आगे चले जाते हैं बाद में। तो इस मैच में मुझे बहुत मज़ा आया और मेरा विनर विनर चिकन डिनर भी निकला था, और मैं MVP भी बना हूँ इस मैच में। ये शुरू में जब पैराशूट से उतरता हूँ तो तब मेरा थोड़ा सा नेट लैग हो रहा था, और कुछ भी नहीं हो रहा था बस। तो अब जब मेरी लूट वगैरह कंप्लीट होती है तो फिर मैं तभी मिलता हूँ। तो फिर हमने वो पहले वाले घर लूट लिया, उसमें से तो हमें कुछ अच्छा नहीं मिला। तो फिर हम यहाँ पे रुक गए थे लूटने के लिए। यहाँ पे बड़े वाले घर के अंदर से मुझे बढ़िया बढ़िया गन वगैरह भी मिल ही जाती है। ज़्यादा बढ़िया नहीं होती, लेकिन हाँ काम चलाओ, जैसे यूज़ मिल गई। आगे एनर्जी ड्रिंक वगैरह भी उठा लेते हैं, सब कुछ उठा लूँगा। AK की गोलियाँ ले लो, क्या पता बाद में AK वगैरह कुछ मिल जाए। ऊपर ही चलते हैं सीधा। अरे ऊपर चल ले भाई, क्या हो रहा है। यहाँ पे ग्रेनेड पड़ा और टकला भी पड़ा है। अब जाके तो मुझे टकला मिला है, वरना पहले तो मुझे बिल्कुल भी टकला मिल ही नहीं रहा था कहीं पे भी। चलो यूवी का एक्सटेंडेड मैग भी मिल गया। यूवी चलानी पड़ेगी मुझे, तो ऐसा लग रहा है पूरे गेम में यूवी ना चला लूँ मैं। तो फिर ये जो दूसरी वाली गन है ये एकदम बकवास ही है, और DBS भी एकदम बकवास गन ही है, कुछ भी काम की नहीं है। तो यहाँ पे 2 नंबर एक बॉट को मार देता है, तो हम इसे लूटने के लिए जा रहे होते हैं। और जब मैं इसे लूटूंगा तब देखना क्या होता है। और यहाँ पे एक गाड़ी गई और मैं एकदम साइड हो गया, और 2 नंबर को वो मार के गई है। मैंने उस पर इतना ज़्यादा फायर करा, लेकिन उसके बाद भी पता नहीं क्यों उसमें से एक या 2 गोली लगी थी, हेडशॉट वगैरह, लेकिन उसके बाद भी बंदे उतर के नॉक वगैरह नहीं हुए। और फिर 2 नंबर और मैंने सोचा कि चलो यहाँ से निकलते हैं, हमारे पास कोई अच्छी वगैरह चीज़ें नहीं है, निकल ही जाते हैं यहाँ से। और पीछे की तरफ फ्लेयर चली होती है, मुझे यही लग रहा है कि वो जो 2 जने भागे हैं वो फ्लेयर की तरफ ही जा रहे होंगे। तो इस मैच में मुझे बिल्कुल एकदम बकवास बकवास लूट ही मिलती है, कुछ भी अच्छी नहीं मिलती। आगे जाके एक जगह पे मुझे AKM मिल जाती है। इन घरों पे आ चुके हैं वैसे हम अब लूटने। देखो मेरे पास क्या है, SCAR-L है। SCAR-L की सिर्फ 6 गोलियाँ है। यूज़ चलानी पड़ेगी अगर कोई भी मुझे मारने आ जाएगा तो। बताओ, इतनी ज़्यादा गरीबी छा रखी है। AKM मिल गई थी वैसे मुझे यहाँ पे, मैं बताने ही वाला था। चलो अब कम से कम अब रश वगैरह तो कर ही सकते हैं, लेकिन अभी 2 नंबर के पास अच्छी वो नहीं है गन, या उसके पास मेरे ख्याल से AKM तो होगी, तब भी उसने वहाँ से नहीं उठाई। इसके पास तो M4 भी हो सकती है। अरे हाँ, इसके पास तो M416 है। यहाँ पे बेमतलब में फायर करके चला गया। वैसे इसके पास M416 की गोलियाँ नहीं है, मुझसे मांग रहा है, उसके बाद भी ऐसी हरकतें दिखा रहा है। पता नहीं हमारे टीममेट्स कहाँ पे घूम रहे हैं। तो गाड़ी पे आ गया, मैंने घर पर मार्क कर दिया। मैंने कह दिया कि भाई इस वाले घरों में ले ले, अभी भी लूट अच्छी नहीं मिली, क्योंकि मेरे पे AKM की बहुत ही कम गोलियाँ है, सिर्फ 97+30 है। तो फिर अभी यहाँ पे यही वाले घर थे, हमने इनमें लूट रहे।
और ये वाले घर तो लूटेड है, यहाँ पे तो लोग भी हो सकते हैं, होंगे तो नहीं, यहाँ कौन होगा, अब तक तो निकल भी गया होगा। तो अभी यहाँ पे हम सबकी लूट तो कंप्लीट हो गई है, अभी हम लोगों को ढूंढने के लिए निकले हुए हैं। अगर हमें कोई भी जना बीच में मिल जाएगा तो हम उसको वहीं का वहीं ख़त्म कर देंगे, क्योंकि फिर वो दिक्कत करता है। देखो कुछ भी नहीं है इस गेम में, डरना मत कर। अगर तुम इस गेम में डरोगे नहीं ना तो तुम इसे जीत जाओगे। और यहाँ पे हॉट एयर ड्रॉप भी आया हुआ है, सरकारी ड्रॉप, ये तो लूटना ज़रूरी है भाई। क्या क्या है, बकवास बकवास चीज़ें, पता नहीं ड्रॉप ही क्यों लिया है यहाँ पे। बदतमीज लोग। यहाँ पे कौन ड्रॉप करता है भाई? चलो ड्रॉप तुमने किया यार, पबजी BGMI वालों, पबजी तो मुंह पे चढ़ा हुआ है। BGMI वालों ढंग से ड्रॉप कर लिया करो। वैसे अभी 3 ही लोग अलाइव है। मुझे ऐसा लग रहा था कि ये जो शेख अभी हमारी साइड से गया इसके अंदर बंदा है। हम यहाँ पे उन्हीं 3 लोगों को ढूंढ रहे होते, लेकिन पता नहीं वो कहाँ पे छुप छुप के बैठे हैं, मिल ही नहीं रहे हमें। हमारे टीममेट्स वगैरह की भी बात सुन लेता हूँ। और जो मेरा टीममेट है बता रहा है कि वहाँ पे ऊपर की तरफ लड़ाई हो रही है, वहाँ पे सारे के सारे लोग। वहाँ पे देखो हमें गाड़ियाँ वगैरह भी दिख रही है। चलो अब हम इनके ऊपर चलते हैं, मैंने इनसे कह दिया है कि चलो ऊपर की तरफ चलते हैं। फिर अब यहाँ पे फायरिंग वगैरह हुई रही थी, हम यहाँ पे आके रुक गए, अब इनकी बैंड बजाते हैं। तो गाइस अब यहाँ से आपको बिल्कुल भी स्किप मत करना। यहाँ पे मैंने अकेला जना बचा था मैं अपनी पूरी टीम में से, और यहाँ पे मैंने 2 लोगों को मार दिया था और मैं MVP बन गया था। तो यहाँ पे मेरे टीममेट ने एक जने को नॉक कर दिया और उसके बाद फिर वो खुद नॉक हो गया और उसको किल भी कर दिया उन लोगों ने। तो अब 3 वर्सेस 3 था। फिर उसके बाद वहाँ पे मुझे एक जना लग रहा था कि वो वहाँ पे कोई ना कोई बैठा है, लेकिन वहाँ पे कोई भी नहीं था। मैं देखने लग गया था, मुझे कोई भी दिखाई नहीं दे रहा था। और वहाँ से 1 नंबर को भी पड़ने लगती है। मैंने हर एक एक पत्थर भी चेक करा, लेकिन मुझे पता नहीं क्यों दिख ही नहीं रहा था कोई भी। और यहाँ पे जो 2 नंबर है ये भी नॉक हो गया। मैं इसको बचाने के लिए जा ही रहा हूँ, नीचे झुक झुक के जाता हूँ। अब इसको कहाँ से मारा भाई, जल्दी भागो, मुझे भी ना मार दे जल्दी यार। 1 नंबर भी नॉक हो गया। सेट गाइस यहाँ पे बिल्कुल भी स्किप मत करना। यहाँ पे मैं 1 नंबर को बचा लेता हूँ। अब मत करना स्किप, अगर तुमने पहले कर लिया, लेकिन अब मत करना, अब तो बहुत ही बढ़िया चीज़ है। और अभी मैं इस वाले घर के अंदर घुस गया हूँ। यहाँ पे मैं जल्दी से बूस्टर वगैरह भी लगा ही लेता हूँ। मेरे पास एनर्जी ड्रिंक भी पड़ी है, वो लगा लेता हूँ, 2 लगा लेता हूँ। 2 से तो हो ही जाएगा काम। और ये 1 नंबर की बहुत बड़ी गलती थी, ये पीछे की तरफ जाता है और पीछे जाके नॉक हो जाता है। पता नहीं है पीछे क्यों गया। और ये देखो यहाँ पे नॉक हो चुका है ये। अब मैं इसको बचाने के लिए जा ही रहा होता हूँ, इतने में मुझे भी फायरिंग पड़ने लग जाती है। मैं जल्दी से गेट खोल के इसको बचाता हूँ, लेकिन यहाँ पे एक जने ने रश मार चुका होता है और मैं इसे मारता हूँ। पूरी की पूरी वीडियो देखना, स्किप मत करना। यहाँ पे 2 लोगों ने रश कर दिया, देख रहे होगा। इस कितना प्रो प्लेयर हूँ ना मैं, दोनों लोगों को मार दिए एक साथ मिलके। लेकिन उसके बाद पता नहीं यहाँ पे क्यों नहीं दिखाया, लेकिन मुझे MVP का स्टैचू दिख गया, लेकिन वहाँ पे दिखाया नहीं था कि मैं MVP हूँ। और यहाँ पे बीच में मेरा ये जो रिकॉर्डिंग है करना स्टॉप हो गई थी, इसकी वजह से फिर मैंने दोबारा से स्टार्ट करी रिकॉर्डिंग। तो अगर आपको लग रहा हो कि मैंने कुछ गलत वगैरह किया है तो ये मत समझना कि मैंने कुछ और किया है, ये सच्ची में स्टॉप हो गई थी। और ये मेरा MVP का स्टैचू देख रहे हो गाइस, कितना प्रो प्लेयर हो। तो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और मेरी वीडियो को लाइक कर देना। गाइस प्लीज़ कर देना, 5 सब्सक्राइबर तो करवा दो। तो गाइस अब मैं मिलता हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।